इसमें भी डालेंगे फिर देखा दुख के साथ कहना पड़ता है कि ये हमारा ही एक समझिए छोटा भाई की तरह ही था। शोएब अहमद सनाब मोहम्मद शबीर, जिसकी उम्र लगभग 18-19 साल की थी और ये साथरा का रहने वाला था। और अभी शाम को जो है एक ट्रैक्टर हादसे में जो है ये वहाँ पे काफ़ी मजरूब हुआ और मंडी से यहाँ शिफ्ट करते करते इसकी रास्ते में ही डेथ हो गई है। और अभी यहाँ पर जो है डॉक्टर साहब ने यहाँ हॉस्पिटल में इसको जो है फर्स्ट एड नहीं दी थी, लेकिन उसको ब्रॉड डेथ डिक्लेयर कर दिया है। तो अभी इसको जो है वो साथरा में जो है अभी जो इसके घर वाले हैं वो इसको वापस लेके जा रहे हैं और उनका ये कहना है कि इसका जो है तज़किया और तफहीम जो होगी वो कल ही होगी। एक्सीडेंट के साथ ये मंडी से पेशेंट एक आया था, शोएब अहमद, ये रफली कोई 20 ईयर्स का यंग मेल था। यह आया था पेशेंट RTA रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट, इसके मल्टीपल फ्रैक्चर्स थे, दोनों टांगों के फ्रैक्चर्स थे और बाजू का भी फ्रैक्चर था। ये हमारे पास आया था यही कोई 8:30 पौने 9, लेकिन ये ब्रॉड डेड था। हमने CPR करने की कोशिश की थी लेकिन पेशेंट रिवाइव नहीं हुआ, इसलिए हमने डिक्लेयर कर दिया ब्रॉड डेड इसको।